एक आदमी एक गधा लेके जा रहा था, बादशाह की नज़र पड़ गई तो बुलाया, इधर आ, कहाँ जा रहा? तो गधा वाला बोला कि हुजूर ये गधा को बेचने जा रहे हैं। बोला इतना कमज़ोर कर दिया गधा को, चारा उरा दाना उना घास उस नहीं खिलाता है। बोला हुजूर इसके अंदर इतनी खूबी है ना, ये खूबी की वजह से कमज़ोर हो गया है। बोला क्या खूबी है? बोला खूबी इसमें यही है, वो धोबी बोला खूबी यही है कि इस गधे पर जो बैठ जाता है ना उसको मक्का मदीना दिखाई देता है। बोला ताज्जुब वाली बात भाई, ये तो आदमी 5 लाख टका अभी तो 4 लाख रुपया हो गया, अभी हज करने जाइए कम से कम 4 लाख रुपए चाहिए। बादशाह बोला कि लोग हज करने जाते हैं 3 लाख रुपए खर्चा करके, तब वो मक्का मदीना देख के आता है, अब तुम कह रहे हो गधा में बैठ जाके मक्का मदीना दिखाई देगा। तो धोबी बोला कि हुजूर अगर मेरी बात गलत हो तो मेरी जबान काट दीजिएगा, आजमा लीजिए। बोले इसकी कीमत कितना रखे हो? बोला 50,000। गधे की कीमत 50,000 है। तो बादशाह बोला अगर बात तुम्हारी पक्की सच्ची निकली तो इस गधे को हम खरीद लेंगे, हम रोजाना गधे में बैठेंगे मक्का मदीना देख लेंगे। बोला आजमाइए। तो बादशाह बोला पहले मेरा वजीर आजमाएगा। वजीर को बोला इधर आओ, गधे पे चढ़ो तो देखो तो मक्का मदीना दिखाई दे रहा है। तो वजीर जब चढ़ने लगा तो ये धोबी रोका, गधा वाला रुकी। इस गधे पर बैठने के बाद मक्का मदीना उसी को दिखाई देता है जो चोर ना हो, बेईमान ना हो, डकैत ना हो, गद्दार ना हो। तो बादशाह बोला मेरा वजीर तो फाइनल है। बोला बैठाइए। तो वजीर बैठा तो दाएं देखा, बाएं देखा, आगे देखा, पीछे देखा, ऊपर देखा, नीचे देखा, कुछ नहीं दिखाई दे रहा उसको। तो बादशाह बोला कि अरे क्या देख रहा है? तो वजीर दिले दिल सोचा कि अगर हम बोल देंगे कि कुछ नहीं देख रहे हम तो बादशाह बोलेगा कि बहुत बड़का चोर है जो हम हइये हैं, हम करें तो क्या करें, बड़का बेईमान निकलेगा, बादशाह की नजर में गिर जाएंगे हम। बादशाह पूछ रहा करे अल्लाह का बंदा क्या देख रहा बोलना। तो बोला हुजूर मत पूछिए हमको, हम क्या देख रहे वो हम समझ रहे हैं। अरे क्या देख रहा है? तो बोलोगे सही, बताओ तो सही, हमको भी ना देखना है। तो बादशाह बोला हुजूर हम क्या बताएं, हम क्या देख रहे हैं? ये मक्का चमक रहा है, वो मदीना चमक रहा। बोला जल्दी उतरो, हमको भी देखना। बादशाह भी गधे में बैठा, आगे पीछे दाएं बाएं ऊपर नीचे सब देखा। बादशाह तो देख रहा है भैया तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा। अब वजीर पूछ रहा कि हुजूर क्या दिखाई दे रहा? बोला तुम चुपचाप रहो। बादशाह सोचा कि वजीर को मक्का मदीना दिखाई दिया, हम बोलेंगे हमको दिखाई नहीं दिया है तो ये हजारों लोग बोलेगा इसका मतलब सबसे बड़का बेईमान ये बादशाह ही है। बादशाह मक्का देखा कि नहीं देखा, मदीना देखा कि नहीं देखेगा, बाद में बताने की कोशिश करूंगा। तो हजरत इब्राहिम आदम अलैहिस्सलाम ने खाने काबा की तामीर करी, तूफान नू आया, बहुत बड़ा तूफान आया, अल्लाह अकबर कबीरा, नीचे से भी पानी ऊपर से भी पानी। तो कौम नूह अलैहिस्सलाम की कौम को अल्लाह ने गर्क कर दिया। वो लोग बच गए जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए थे और कुर्बान जाओ। अब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म दिया मेरे इब्राहिम मेरे घर की तामीर करो। तूफान नूह में खाने काबा की दीवारें गिर गई थी। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कई सालों के बाद अल्लाह ने हुक्म दिया इब्राहिम मेरे घर की तामीर करो। और बाप भी पैगंबर है, बेटा भी पैगंबर है। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहिम के बेटे ना। अरे आज कुछ पैसे वाले लोग मस्जिदों में खटना नहीं चाहते हैं, मस्जिदों की एक ईंट उठाना पसंद नहीं करते हैं, मस्जिदों में झाड़ू लगाना पसंद नहीं करते हैं। हदीस पाक में आता है, अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं अगर कोई मस्जिद से एक तिनका उठाकर बाहर फेंक दे, अल्लाह जन्नत में उसके घर में फरिश्तों से झाड़ू लगाता। मस्जिद को साफ सुथरा करना, मस्जिद में झाड़ू लगाना कितना बड़ा सवाब है। मस्जिदों को आबाद करना कितना बड़ा सवाब है। मस्जिद बनाना वो तो तकदीर वाला, किस्मत वाला है जिसका पैसा मस्जिद में लग जाए। सबका पैसा मस्जिद में नहीं लगता, एक बात याद रखिएगा, सबका पैसा मस्जिद में नहीं लगेगा, सबके पैसे से मस्जिद नहीं बनेगी। अल्लाह जिसके पैसे को कबूल करेगा वही पैसा मस्जिद में लगेगा।